अब एक बटन से रेडिएटर पर जमे भूसे को कहें बाय बाय। किसान भाइयों, आपको सबसे ज्यादा प्रॉब्लम आती है स्ट्रॉ रिपर का उपयोग करते वक्त, जब भूसा ट्रैक्टर के रेडिएटर पर जमा हो जाता है और रेडिएटर कुछ ही समय में चौक हो जाता है। इस प्रॉब्लम का सॉल्यूशन जॉन डियर लेकर आ गए हैं अपने नए ट्रैक्टर में रिवर्सिबल फैन फीचर के साथ, जिससे आप अपनी सीट पर बैठे हुए एक ही स्विच से कर सकेंगे रेडिएटर को साफ, जिससे बार बार ट्रैक्टर से उतरने की जरूरत नहीं पड़ेगी। साथ ही समय और डीजल दोनों की बचत भी होगी। इस वीडियो को अपने उन दोस्तों को शेयर करें जिनके ट्रैक्टर का रेडिएटर सबसे ज्यादा चौक होता है।